गुड मॉर्निंग गाइस। जैसा कि आप देख सकते हैं ये जलज बाग होम स्टे है और यहाँ पे कुछ हमारे गेस्ट आज सफारी नहीं गए थे, वो लोग यहाँ वर्डिंग कर रहे हैं इधर, और बिल्कुल जंगल के जस्ट पास में ही वर्डिंग कर रहे हैं ये लोग। काफ़ी चिड़ियों के और फ़ोटो खींचे हैं यहाँ पे इन्होंने।